सब्सक्राइब कीजिए हमारे नॉलेज फैक्टर चैनल को और उसी के साथ बेल आइकन का दबाइए हमारे लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट पाने के लिए की तरफ से। और हम लोग आज इसका अनबॉक्सिंग करेंगे जो मैंने अमेज़न से ऑर्डर किया था। और चलिए पहले अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। आप लोग देख ही पा रहे हैं, ये अमेज़न से ऑर्डर किया है। इसका प्राइस है 649, जो मैंने कैश ऑन डिलीवरी से मंगाया था। चलिए इसके अंदर हम लोग क्या पाते हैं देखते हैं। ये चलिए इस बॉक्स को साइड में रखते हैं। ये कैश मेमो है amazon.in से, और ये है हम लोगों का असली प्रोडक्ट सिस्का की तरफ से, जो है पर्सनल केयर। ये 1000 वाट का हेयर ड्रायर है, इस पे लिखा गया है, जिसका मॉडल नंबर है HD1605। ये फोल्डेबल है, आप लोग देख पा रहे हैं इसको। और ये इसमें स्पेसिफिकेशन भी लिखा गया हुआ है। 2 स्पीड फंक्शन है, हेल्थ ब्रीज मोड है इस पे, और इसमें हीट बैलेंस टेक्नोलॉजी भी है, जो अमूमन हीट को बैलेंस करता है। ओवर हीटिंग का प्रॉब्लम से हम लोगों को बचाता है। इसमें स्पेसिफिकेशन है, जो पावर वोल्टेज है वो 1000 वाट का है। इनपुट 220 से 240 वोल्ट्स, 50 हर्ट्ज, और ये 2 इयर्स की वारंटी के साथ आता है। इसका प्राइस जो इस पर लिखा गया हुआ है ये है 1150, यानी कि 1150 रुपया। चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। इस रैपर को हटा देते हैं जल्दी से। फिर इस सील को ब्रेक करते हैं। ये जो हेयर ड्रायर है ये अमूमन हमारा डेली लाइफ का एक बहुत ही गुरुत्वपूर्ण चीज़ है, जो लड़का या लड़की सभी को ज़रूरत पड़ती है। चलिए इसमें क्या है देख लेते हैं। बॉक्स को साइड में रखते हैं। ये है वारंटी कार्ड, कंपनी से दिया हुआ, इसमें अब कुछ नहीं है। चलिए ये पेपर वर्क है, इसमें कुछ नहीं है। और ये हमारा मेन चीज़ जो है बहुत ही कॉम्पैक्ट, स्मॉल एंड ट्रेंडी हेयर ड्रायर। देखिए इस पर कंपनी का ब्रांडिंग है सिस्का, और इस पे दो मोड दिया गया हुआ है। 2 मोड पर हम लोग हेयर को ड्राई कर सकते हैं। तो ये है कॉम्पैक्ट डिज़ाइन, और देख ही पा रहे हैं आप, यहाँ पर विंड फ्लो का, यहाँ से गर्म या ठंडा हवा आएगा। और ये जो तार दिया गया हुआ है ये 1 मीटर कॉर्ड लेंथ है। तो एक बहुत ही गुरुत्वपूर्ण चीज़ है ये। इसका जो रेटिंग है अमेज़न पे, ये 4.4 रेटिंग के साथ आता है, यानी कि आप लोगों को एक बहुत ही अच्छी चीज़ मिल जाती है इस मूल्य पर। ये एवरीडे हेयर ड्राइंग है। और एक गुरुत्वपूर्ण चीज़ है कि हम लोग इस चीज़ को 649 पर बाई किया है, तो एक गुरुत्वपूर्ण चीज़ है। चलिए दोस्तों इसको चालू करके देखते हैं कैसे चलते हैं। मैंने प्लग को बोर्ड से इन किया है, प्लग इन किया है, और फिर हमने ये इसको चालू करते हैं, देखते हैं फास्ट मोड पर। आप देख ही पा रहे हैं, इसका आवाज़ आपको आ रहा है, सब ठीक ठाक है। इसका दूसरा जो मोड है इससे ज़्यादा जोर का भाव आ रहा है।